उर्दू के चाहने वालों को अब्दुल्रोव सिद्धीखी का आदाब Welcome to our podcast मैं शायर तो नहीं शकेब जलाली का असल नाम सेद हसन रिजवी था एक मखसूस लबो लहजे के शायर थे उनके तारूफ में उनी का एक शेर सुनिए शकेब अपने तारूफ के लिए ये बात काफी है हम उस से बच के चलते हैं जो रास्ता आम हो जाए शकेब जलाली जिन्दगी से मिले हुए गम और एहसासात बड़ी सादगी से अपने अशार में पिरो लेते थे शकेब जलाली उर्दू शायरी के आसमान पर एक चमकते हुए सितारे की तरह रोशन हुए और देखते ही देखते नजरों से ओजल हो गए शकेब 1934 में जलाली जो अलीगर्स के काफी खरीब एक कस्पा है वहां पैदा हुए और 1967 में सरगोदा पंजाब में इस उभरते शायर में अपनी जान ले ली एक और शेर सुएए फसीले जिस्म पे ताजा लहू के चीटे हैं फसीले जिस्म पे ताजा लहू के चीटे हैं ख़दूद वख से आगे निकल गया है कोई इस धरती पर सिर्फ बद्ती साल के अपने खयाम में ऐसा काम कर गए की जदीदियत के दोर में जिन शायरों ने गजल के सरमाए में इजाफा किया है उन में से एक एहम नाम कहलाते हैं शकेब जलाली शकेब एक रूजान साज यानि ट्रेंड सेटर थी उर्दू जबान के मशहूर शायर और नखाद एहमद नदीम खास्मी ने कहा था शकेब जदीद शुहरा के सालारे खाफिला है एक गजल सुनिए गले मिलान कभी चांद बख्त ऐसा था हरा भरा बदन अपना दरख्त ऐसा था सितारे सिस्कियां भरते थे ओस रोती थी सितारे सिस्कियां भरते थे ओस रोती थी फसानाएं जिगरें लख्त लख्त ऐसा था जराना मौम हुआ प्यार की हरारत से चटक के तूट गया दिल का सख्त ऐसा था ये और बात कि वो लब थे फूल से नाजुक कोई न सह सके लहजा करख्त ऐसा था इधर से गुजरा था मुलके सुखन का शहजादा कोई न जान सका साज और ख्त ऐसा था कोई न जान सका साज और ख्त ऐसा था और एक गजल समात फर्माईएए आया है हर चड़ाई के बाद एक उतार भी पस्ती से हम कनार मिले कोहसार भी आखिर को ठक के बैट गई एक मखाम पर कुछ दूर मेरे साथ चली रह गुजार भी दिल क्यूं धड़कने लगता है उभरे जो कोई चाप अब तो नहीं किसी का मुझे इंतिजार भी जब भी सुकूत शाम में आया तिरा ख्याल कुछ देर को ठहर सा गया आप शार भी इस फासलों के दश्ट में रहबर वही बने इस फासलों के दश्ट में रहबर वही बने जिसकी निगाह देख ले सदियों के पार भी ऐ दोस्त पहले खुर्ब का नश्चा अजीब था मैं सुन सकाना अपने बदन की पुकार भी क्यूं रो रहे हो राह के अंधे चराख को क्या बुझ गया हवा से लहु का शरार भी कुछ अखल भी है बाईस से तोखीर ऐ शकेब कुछ आ गए है बालों में चांदी के तार भी और एक गदल छेड रहा हूँ आके पत्थर तो मेरे सहन में दो चार गिरे जितने उस पेड के फल थे पसे दीवार गिरे ऐसी देशत थी फजाओं में खुले पानी की आंख छपकी भी नहीं हाथ से पत्वार गिरे तीरगी छोड गए दिल में उजाले के खुतूत तीरगी छोड गए दिल में उजाले के खुतूत ये सितारे मेरे घर तूट के बेकार गिरे देखकर अपने दरोबाम लरस जाता हूँ मेरे हमसाए में जब भी कोई दीवार गिरे वक्त की डोर खुदा जाने कहां से तूटे किस घड़ी सर पे ये लटकी हुई तलवार गिरे क्या कहूं दीदयतर ये तो मेरा चहरा है सं कट जाते हैं बारिश की जहां धार गिरे वो तजली की शुआएं थी की जलते हुए पर आईने टूट गए आईना बरदार गिरे देखते क्यूं हो शकेव इतनी बुलंदी की तरफ न उठाया करो सर को कि ये दस्तार गिरे और एक गजल शुरू कर रहा हूं तवज्जो चाहूंगा जहां तलग भी ये सहरा दिखाई देता है मेरी तरह से अकेला दिखाई देता है न इतनी तेज चले सर फिरी हवा से कहो शजर पे एक ही पत्ता दिखाई देता है ये एक अब्र का तुकडा कहां कहां बरसे ये एक अब्र का तुकडा कहां कहां बरसे तमाम दश्त ही प्यासा दिखाई देता है वो अलविदा का मन्जर वो भीक ती पलके पसे गुबार भी क्या क्या दिखाई देता है सिमट के रह गए आखिर पहाड से ख़द भी सिमट के रह गए आखिर पहाड से ख़द भी जमी से हर कोई उंचा दिखाई देता है खिली है दिल में किसी के बदन की धूप शकेब खिली है दिल में किसी के बदन की धूप शकेब हर एक फूल सुनेहरा दिखाई देता है मेरी पसंदीदा गजल चेड़ रहा हूँ तब जो चाहूँगा खिजा के चांद ने पूचा ये छुप के खिड़की में कभी चराग भी जलता है इस हवेली में ये आदमी है कि साए है आदमियत के गुजर हुआ है मेरा किस उजाड बस्ती में चुकी चटान फिसलती गिरफ्त जूलता जिस्म मैं अब गिरा ही गिरा तंग उतार घाटी में जलाए क्यूँ अगर इतने ही खीमती थे खुतूद कुरेते हो अबस राख अब अंगेठी में अजब नहीं जो उगे यां दरख्त पानी में कि अश्क बोएं हैं शब भर किसी ने धर्ती में मेरी गिरफ्त में आकर निकल गई तितली परों के रंग मगर रह गए हैं मुटी में चलोगे साथ मेरे आगही की सरहत तक ये रह गुजार उतरती है गहर पानी में गजल का मखतारा है मैं अपनी बेखबरी से शकेब वाकिफ हूँ बताओ पेच है कितने तुम्हारी पगड़ी में और एक अजल शुरू कर रहा हूँ तवज्जो चाहूंगा आग के दर्मियान से निकला मैं भी किस इम्तिहान से निकला फिर हवा से सुलग उठे पत्ते फिर धुआ गुलिस्तान से निकला जब भी निकला सितारा उम्मीद कोहर के दर्मियान से निकला चांदनी जांकती है गलियों में कोई साया मकान से निकला एक शोला फिर एक धुएं की लखीर एक शोला फिर एक धुएं की लकीर और क्या खाकदान से निकला चांच जिस आसमान में डूबा कब उसी आसमान से निकला ये गुहर जिसको आफताब कहें किस अंधेरे की खान से निकला शुक्र है उसने बेवफाई की शुक्र है उसने बेवफाई की मैं कड़े इम्तिहान से निकला गजल का मखतारा है लोग दुश्मन हुए उसी के शकेब काम जिस महरबान से निकला एपिसोड के आखिर में मेरे कुछ पसमीदा शेयर सुनिए पहले तो मेरी याद से आई हया उन्हें फिर आईने में छूम लिया अपने आपको आलम में जिसकी धूम थी उस शाहकार पर आलम में जिसकी धूम थी उस शाहकार पर दीमक ने जो लिखे कभी वो तब सिरे भी देख बदकिस्मती को ये भी गवारा न हो सका बदकिस्मती को ये भी गवारा न हो सका हम जिस पे मर मिटे वो हमारा न हो सका जाती है धूप उजले परों को समेट के जाती है धूप उजले परों को समेट के जखमों को अब गिनूगा मैं बिस्तर पे लेट के मल्बूस खुशनुमा हैं मगर जिस्म खोक ले छिलके सजे हों जैसे फ़लों की दुकान पर बस एक रात ठहरना हैं क्या गिला कीजे मसाफिरों को गनीमत है ये सराय बहुत उतर के नाओ से भी कब सफर तमाम हुआ उतर के नाओ से भी कब सफर तमाम हुआ जमी पे पाउं धरा तो जमीन चलने लगी जो मोतियों की तलब ने कभी उदास किया तो हम भी राह से कंकर समेट लाए बहुत अगर आपको हमारा पॉड़केस्ट पसंद आया हो तो अपने दोस्तों से जरूर शेर करेंगा थैंक्स फूर लिसनिंग अब्दुल रोव सितिल के इजासत चाता है स्टे से लव यू आल